मौसम के हवाले तो जिथे मुल्क भर में मॉनसून के रंग छा गए। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों में मॉनसून दीयां बारिशां हल्की ते किते मौसलाधार बारिश नवीं थावां पानी के नाल भर गईयां। लाहौर में एयरपोर्ट के इलाके में सब तो वध 212 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। कसूर, गुजरांवाला, वजीराबाद, गुजरात, नारोवाल, शकरगढ़, मुरीद के कामों की, हाफिजाबाद, जलालपुर जट्टां ते होर शहरों में बारिश। नशेबी इलाके ज़ेरे-आब आ गए। गलियां मुहल्ले पानी दे नाल भर रहे ने। सड़कां पानी विच डुब गईयां। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है। जबकि सिंध के कई शहरों में गरज चमक के नाल मौसलाधार बारिश। जैकबाबाद, कंदकोट, ठल ते गिरदो नवाह विच बारिश के नाल गर्मी का जोर टुट गया। बलोचिस्तान जिला कोहलो विच भी बारिश तो बाद सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। मौसम के हवाले तो जिथे मुल्क भर में मॉनसून के रंग छा गए। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों में मॉनसून दीयां बारिशां हल्की ते किते मौसलाधार बारिश नवीं थावां पानी के नाल भर गईयां। लाहौर में एयरपोर्ट के इलाके में सब तो वध 212 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। कसूर, गुजरांवाला, वजीराबाद, गुजरात, नारोवाल, शकरगढ़, मुरीद के कामों की, हाफिजाबाद, जलालपुर जट्टां ते होर शहरों में बारिश। नशेबी इलाके ज़ेरे-आब आ गए। गलियां मुहल्ले पानी दे नाल भर रहे ने। सड़कां पानी विच डुब गईयां। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है। जबकि सिंध के कई शहरों में गरज चमक के नाल मौसलाधार बारिश। जैकबाबाद, कंदकोट, ठल ते गिरदो नवाह विच बारिश के नाल गर्मी का जोर टुट गया। बलोचिस्तान जिला कोहलो विच भी बारिश तो बाद सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई।